रोमन रेंज ने अपने इन 3 दुश्मनों को इतनी बुरी तरह से मारा था कि इन्हें तुरंत ही हॉस्पिटल जाना पड़ा। नंबर 3 केविन ओवन, जिनको रोमन रेंज ने 2020 और 2021 में बहुत ही बुरी तरह से मारा, जिससे कि केविन की सारी हड्डियां भी फ्रैक्चर हो गई थी। नंबर 2 ब्रॉन स्ट्रोमन, हाँ ये वही बंदा है जो गुस्से में एम्बुलेंस को भी पलट देता है, लेकिन रोमन ने इसे उसी एम्बुलेंस में डालकर से टक्कर मार दी थी। और नंबर 1 पर आते हैं ब्रॉक लेसनर, जो कि WWE के सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रेसलर में से एक है और रोमन रेंज ने उन्हें अब तक 4 बार हराया हुआ है। और अगर आप भी रोमन रेंज के फैन हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।